अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अली इरफान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज डेट है 16 जुलाई 2023। पुल जो है दरियाए सतलुज और बाबा फरीद पुल जो है वो इस वक्त यहाँ से 1 किलोमीटर के फासले पे है। और पहले पानी जो था वो दरिया के पेट के अंदर चल रहा था, लेकिन इस वक्त पानी की मौजूदा सूरत हाल ये है कि पानी यहाँ तक आ चुका हुआ। ये आबादी है, फसलें काफ़ी लोगों की कुछ डूब चुकी हैं, कुछ सेव भी कर ली गई हैं। तो दुआ फरमाएँ अल्लाह ताला इन लोगों को महफूज रखे। अल्लाह हाफिज़।